वेस्ट बंगाल के कुछ इलाकों में कहते हैं, रात को नदी के उस पार से कोई बुलाए तो कभी जवाब मत देना। मैं अपने मामा के गांव गया था। घर के पीछे एक छोटी सी नदी थी। दिन में सब नॉर्मल लगता था। रात को 12 बजे मुझे आवाज आई, इधर आओ। आवाज नदी के उस पार से आ रही थी। मैंने सोचा शायद कोई मजाक कर रहा है। मैं धीरे से थोड़ा पास गया। चांदनी में मुझे एक औरत दिखी, सफेद कपड़े, पानी के किनारे खड़ी। वो हाथ से बुला रही थी। मैंने जोर से पूछा, कौन हो? वो धीरे से हंसी और पानी में चलने लगी, पर पानी हिल ही नहीं रहा था। मेरा दिल तेज धड़कने लगा। मैं धीरे धीरे पीछे हटने लगा। तभी पीछे से आवाज आई, इतनी दूर क्यों खड़े हो? मैंने मुड़कर देखा। वो औरत मेरे बिल्कुल पीछे खड़ी थी। डर फाइल्स को सब्सक्राइब करो, क्योंकि यहां हर कहानी सच लगती है।